साधारण तो खेल रही है ने बता दिए सबकी हमें चाहिए। देश में उपचार, खाद्यान्न व अन्य आवश्यक चीजों की उपलब्धता सुनिश्चित की जा रही है। इसके लिए प्रधानमंत्री द्वारा आजादी के बाद के सबसे बड़े राहत पैकेज 1,70,000 करोड़ रुपए की घोषणा की गई। प्रधानमंत्री जी द्वारा कोरोना के खिलाफ किए गए फैसलों की पूरे विश्व में प्रशंसा हो रही है और आज पूरा विश्व भारत की ओर देख रहा है। उत्तर प्रदेश सरकार माननीय मुख्यमंत्री योगी जी के नेतृत्व में युद्ध स्तर पर कार्य कर रही है। सरकार ने बहुत ही कम समय में महत्वपूर्ण निर्णय लेते हुए हर व्यक्ति को राहत पहुंचाने का कार्य किया है। अन्य प्रदेशों में रह रहे उत्तर प्रदेश के नागरिकों एवं उत्तर प्रदेश में रह रहे अन्य प्रदेशों के निवासियों को हर संभव सहायता दी जा रही है। राहत कंट्रोल रूम के माध्यम से त्वरित शिकायतों का निस्तारण किया जा रहा है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की प्राथमिकता है प्रदेश में कोई भी व्यक्ति भूखे पेट न सोए। इसके लिए प्रत्येक जनपद में कम्युनिटी किचन का संचालन किया जा रहा है। 14 फायर सेफ्टी टेस्ट लैब्स क्रियाशील। 3 हफ्ते में टेस्टिंग क्षमता 200 प्रतिदिन से बढ़कर 2500 प्रतिदिन हुई। इसके लिए जन भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए उत्तर प्रदेश कोविड केयर फंड की स्थापना की गई है। आरोग्य सेतु को डाउनलोड करके इसके बारे में पूरी जानकारी दें। ऐसे कठिन समय में प्रदेशवासियों से अपील है कि लॉकडाउन के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। उत्तर प्रदेश सरकार हर नागरिक के साथ खड़ी है। कोरोना हारेगा, भारत जीतेगा। कभी आसान नहीं और आसान बन जाती है आपकी स्माइल और आपकी हर स्माइल को कॉन्फिडेंस देता है। कोई भी और शुरू हो जाए।
प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री के कहने पर देशवासियों ने सप्ताह में 1 दिन का उपवास रखा। भारत के इतिहास में ये तीसरा मौका है जब किसी नायक के कहने पर पूरा देश एकजुट है। पीएम नरेंद्र मोदी की अपील पर पूरा देश घर में रहकर कोरोना संकट का सामना कर रहा है। इंडिया न्यूज भारत सरकार की अपील को जन जन तक पहुंचा रहा है। सारे सुझावों को ध्यान में रखते हुए ये तय किया गया है कि भारत के लॉकडाउन को अब 3 मई तक और बढ़ाना पड़ेगा। नहीं, मैंने हाथ में मुझ पे हम सभी को, हर देशवासी को लॉकडाउन में ही रहना है। इंडिया न्यूज की अपील, घर पर रहे, भारत सरकार का साथ निभाएं, अपने परिवार, समाज और देश को कोरोना महामारी के संकट से बचाएं। Presented by महिलाओं के लिए सबसे भरोसेमंद औषधि एवं टॉनिक। बात जब छठ की हो तो कोई चीज जो हमारी ख्वाहिश हर जग की ख्वाहिश। Good morning, teacher. ठीक हो जाएगा। मेरे बेटे को कहना है तो शादी करवाता है। जाओ। अब तो शादी होने वाली है, उसमें कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। ऐसा जो भी कहा है, चलो। Of the lockdown, we have 17 more days to go. Remember, BD India is your one-stop destination for all information. So the coronavirus and Prime Minister. Will not be contained in its northern epicenter around Milan. And will now mainly happening among family members. The official death toll since the outbreak came to light on February 21 has risen to 22,765. बहुत तेज था। Protection Agency has said the second highest. कितना हो गया? 6 रिकॉर्ड नहीं किया। कर रहा हूँ, कर दिया मैंने। रिकॉर्ड कर दिया। प्लेयर जो मैंने चलाया हूँ। हम तू देखो ये वाला।
छोड़ के है मैं। कौन है? सवाल जवाब।
करा लो मैनेज कर सकूँ।
अरे अंदर वो रहा। साफ करने के बाद किया गया और बेटे गुरुवार के साथ सोशल मीडिया यूजर से भारत से क्रिकेट टीम के ऑलराउंडर ने वीडियो साझा कर दिए फिट रहने के टिप्स के साथ एक ट्वीट कर किया बाहर नाशा कार्यक्रम। शिक्षकों में आ रहा है और शिक्षकों के बीच भय और दहशत का माहौल बना रहा है। पेशेवर तरीका होता है उसके खिलाफ की अगर टीचर्स घर में है तो उसको बुलाकर नोट्स की काम दे दीजिए वैसे उसको नजर आती है। शुक्रिया संदीप को जुड़ने के लिए और जानकारी देने के लिए आपका। तो अब टीचर्स कहीं न कहीं ऐसा से बंधे हुए हैं तो नहीं कर सकते लेकिन सरकार इस पर क्या देखना होगा। लॉकडाउन में भोपाल वासियों को हो रही दिक्कत को देखते हुए कलेक्टर तरुण त्रिपाठी ने आज शहर की 6,000 राशन दुकानों को खोलने की अनुमति दे दी है। रेडको में अभी भी प्रशासन की राशन सामग्री की होम डिलीवरी करेगा। शहर का जायजा लिया हमारे सहयोगी शहर सुपर जीरो के दौरान भोपाल वासियों को आवश्यक सामग्री के लिए परेशान न होना पड़े इसके लिए भोपाल कलेक्टर तरुण त्रिपाठी ने भोपाल की 6,000 राशन दुकानें खोलने की अनुमति दे दी है। इससे भोपाल की 1570
कारण यही है कि जो इलाके में कोरोना संक्रमण मरीज नहीं मिले हैं वहाँ के लोगों को राशन के लिए परेशान न होना पड़े, इस दिशा में यह निर्णय लिया गया है। कैमरामैन दीपक कुमार के साथ चैलेंज भोपाल। लॉकडाउन के चलते विश्व भर में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर शक्तिकांत दास के भारत में आर्थिक गतिविधि है, लेकिन इस दौरान रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी रिपोर्ट में 36 जून की तारीख की है। रिपोर्ट में भूपेश सरकार की कोशिश की तारीफ करते हुए आरबीआई ने कहा कि छत्तीसगढ़ में कृषि और उससे संबंधित काम तेजी से हो रहे हैं और लॉकडाउन के बावजूद छत्तीसगढ़ राज्य में आर्थिक क्षेत्र में तेजी। कोरोना का असर कम करने में छत्तीसगढ़ सरकार की कोशिश रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने विकास पर आंकड़े जारी किए हैं। इसके मुताबिक देश में लॉकडाउन के बावजूद छत्तीसगढ़ में आर्थिक क्षेत्र में 414 की लॉकडाउन के बावजूद राज्य में ज़्यादा करना है कितने आर्थिक विकास की दर काफी अच्छी है। इस कामयाबी के पीछे छत्तीसगढ़ और देश के लोगों ने हमेशा समर्थन और देश प्रेम का भाव दिखाया है। छत्तीसगढ़ में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए कई आवश्यक फैसले लिए हैं। विश्व भर में कोरोना वायरस से बचाव के लिए लॉकडाउन या 214 की एकमात्र कारगर तरीका संख्या में कमी आई है। सरकार ने कोरोना के संक्रमण की रोकथाम और बचाव के लिए स्वास्थ्य विभाग को 7 करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। कोरोना के खिलाफ जारी इस जंग में कोई भी परिवार भूखा न सोए, इसके लिए राज्य सरकार ने सभी बीपीएल परिवारों को 2 महीने का राशन पहले ही दिया है। राज्य में बिना राशन कार्ड वाले कई परिवारों को भी 1 महीने का राशन दिया गया है। लॉकडाउन के दौरान 45 लोग मार दिए 50 लाख रुपए वितरित किए गए हैं। लॉकडाउन के दौरान आपको राशन आने न हो, इसके लिए हमने कदम उठाया। हमने सार्वजनिक वितरण प्रणाली से राशन कार्ड धारकों को अप्रैल एवं मई माह बच्चों को मध्याह्न भोजन दिए जाने का निर्णय लिया गया है। छत्तीसगढ़ सरकार की पहल से मनरेगा के तहत लॉकडाउन से प्रभावित सैकड़ों प्रवासी मजदूरों को जिला मुख्यालय में बनाए गए राहत शिविर में जरूरतमंदों को भोजन, चिकित्सा सभी जरूरी सुविधाएं उपलब्ध कराई जा रही है। लॉकडाउन के दौरान शिक्षा प्रभावित न हो, इसके लिए ऑनलाइन क्लासेस शुरू की गई है। इस मुश्किल वक्त में राज्य सरकार के साथ खड़ी है, जिससे छत्तीसगढ़ के हौसलों को नई उड़ान मिल रही है। और इसी के साथ एक बुलेटिन में कहा गया है कि मुस्लिम धर्म के मानने वालों को इबादत करने वालों को हो नहीं सकता है। तो आप इस पर लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे? आप कोई भी नेकी का काम करने के लिए अगर इस नेकी को तोड़ेंगे तो आप नेकी नहीं करेंगे, साफ सफाई की अहमियत हम पहले से भी लेकिन सफाई के साथ साथ इसे तय लो इसे चलते चलते दिया बूम उड़ते अब एक ही बंदा देखा मैंने एक बेहतर कल तैयार होगा।
फॉर्चून राइस ब्रांड हेल्थ ऑयल इसमें है गमा ऑयल। विनर विनर राइस ब्रांड है। वीडियो भी कर लिया, देखो रिकॉर्ड। बढ़िया सही है। चलो अब सर मैं बोला था आपका चिकन दिलवा दूंगा। ये क्या कर रहा है? क्या ये क्या कर रहा है? ये हाँ? तो बीच में नहीं है गेम में। अब कितने मिनट देखो, अब कितने मिनट तक मिलेगा इससे खेलने के लिए। ये प्लेयर मेरे साथ है, बहुत है। दोस्त है। ये हमारे दोस्त है, बहुत साथ दिया है। वैसे रिवाइव दे दिया। नहीं, एक बार भी रिवाइव नहीं किया। ये मतलब मेरे साथ दिया है, बहुत अच्छा खेल रहा है ये। फर्स्ट पे आ गए। फिर इसमें कौन सा बंदा था मेरा? ये था ये बंदा मेरे साथ। उसको दे दे वो। ये भेजेगा, मतलब भेज दिया मैंने।